ऐसे फैक्ट्स जो आपके होश उड़ा देंगे। नंबर 1, ये सोने जैसे दिखने वाला मेढक की स्किन में इतना ज्यादा जहर होता है कि 100 आदमी को मौत की नींद सुलाने के लिए काफी है। नंबर 2, ईगल के सबसे बड़े घोंसले का वजन 1800 केजी तक होता है। नंबर 3, फ्रिगेट बर्ड उड़ते हुए भी सो सकता है, लेकिन इसका सिर्फ आधा दिमाग ही सोता है और आधा उड़ने में हेल्प करता है। नंबर 4, कुछ हमिंग बर्ड्स का वजन एक सिक्के से भी कम होता है। नंबर 5, मेल पेंगुइन्स अक्सर अपनी फीमेल पेंगुइन्स को एक चिकना सा पत्थर देते हैं गिफ्ट में।